क्या आप जानते हैं कि रावण के पास भी एक विमान था जिसमें बैठकर वह लंका से भारत आया था और माता सीता का हरण करके वापस लंका ले गया था। यह पुष्पक विमान पहले कुबेर के पास था जिसे रावण ने बलपूर्वक छीन लिया था, जिसे हम आज की भाषा में यूएफओ कहते हैं। रावण का पुष्पक विमान भी कुछ इसी तरह से दिखता था। हाल ही में वैज्ञानिकों को एक हवाई पट्टी मिली है जहाँ से उड़ करके रावण तीनों लोकों में भ्रमण करता था और इस विमान को मायासुर ने बनाया था, जो उस समय का बहुत बड़ा वैज्ञानिक माना जाता है। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक करके कमेंट में जय श्री राम जरूर लिखिएगा।